नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बहुत दिनों बाद अपने डेली व्लॉग में। मशीन चल रही है अपनी नर्मदा जीआई लाइन में। देखिए बैक फिलिंग चल रही है। ये बकेट से ही फिलिंग कर रहे हैं क्योंकि लोडर चलने की इसमें जगह नहीं है। पानी काफ़ी गिर चुका है। रोड का आना जाना भी काफ़ी लगा रहता है, इस वजह से काम कम खींच पा रहा है।